दोस्तों, आज मैं बात करने जा रहा हूँ खांसी के बारे में। अगर सूखी खांसी आ जाए तो क्या करें, क्या करना चाहिए? क्योंकि आज जो सीज़न है, ठंड का मौसम आ गया धीरे धीरे, तो इस समय हर घर में, चाहे वो छोटे बच्चे हो, चाहे बड़े हो या बुजुर्ग हो, सबको ऐसी खांसी है। कभी कभी खांसी ऐसी हो जाती है कि खांसते खांसते एकदम मुंह लाल और चेहरा बिल्कुल लाल, आँख बिल्कुल लाल हो जाता है और खांसी रुकने का नाम ही नहीं ले लेती है। तो आज मैं कुछ ऐसे ही घरेलू नुस्खा लेके आया हूँ जो खांसी के लिए बिल्कुल रामबाण उपाय है। तो चलते हैं अपने नुस्खे की ओर। तो हमारे चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और चैनल को, वीडियो को लाइक करें और दोस्तों और माताओं बहनों को ज़रूर से ज़रूर शेयर कर दें ताकि दवाइयों का खर्च से बच जाए। ये नुस्खा बिल्कुल आसान है, सरल है, इसको करने में कोई ज़्यादा खर्च नहीं है, ये घर का बनाया हुआ है। तो हम सबसे पहले ले लेंगे एक आदि को क्या करना है, इसे छोटा टुकड़ा आपको ले लेना है और इसको अच्छी तरह से तवे पे आपको भूंज लेना है, चाहे आग पे भूंज लेना है। जैसे आप आलू भूनते हैं ना, ये जैसे आप आलू पकाते हैं ना, उसी तरह इसको आदि को पका लेना है। इसको हम लोग जिंजर भी, तो थोड़ा सा ही आपको लेना है, थोड़ा सा आपको लेके इस आदि को अच्छी तरह से भून लेना है। तवे पे भून लें या किसी चीज़ के मदद से इसको भून लें या इसको पका ले बढ़िया से। और इसमें क्या करना है, आप 1 चम्मच हल्दी, जो एंटीबायोटिक होती है, इसमें आपको ये पके हुए आदि को आपको हल्दी के डब्बे में डाल देना है और पूरी तरह से ये उसमें लपेट दें। ये पूरी तरह से घुल जाए और आदि और हल्दी दोनों मिक्स हो जाए तो आपको क्या करना है, मुंह में इसको रख के इसको बस चूसने चालू कर दीजिए। देखिए 10 सेकंड में, 20 सेकंड में आपका खांसी तुरंत से तुरंत बंद हो जाएगा। ये तो पहला नुस्खा हुआ। दूसरा नुस्खा आपको करना है, एक लाल रंग का इस तरह का प्याज ले लेंगे। प्याज 1 चम्मच प्याज आप ले लेंगे, 1 चम्मच प्याज का रस, इसको निचोड़ के आपको अच्छी तरह से रस निकाल लेना है। बिल्कुल अच्छी तरह से आपको प्याज का रस निकाल लेना है और उसमें क्या करना है, चॉकलेटी कलर का जो गुड़ आता है ना, उसमें मिक्स कर देना है। मिक्स करने के बाद आपको धीरे धीरे 1 चम्मच जो प्याज और ये गुड़ मिलाकर, थोड़ा सा शहद मिल जाए तो शहद मिलाकर इसको चाट लेना है। इससे भी खांसी में तुरंत जल्द ही राहत मिलेगा। तीसरा और सबसे कारगर और लास्ट उपाय है, आपको इस तरह का फूल वाले लौंग लेना है। 2 लौंग आपको ले लेना है। इसको बिल्कुल अच्छी तरह से जला लेना है। जलाने के बाद आपको क्या करना है, इसको मुंह में रख लेना है। मुंह में रख लेना है। जब भी आपका खांसी उठे, खांसी कैसा भी हो, कफ वाली हो या सुरसुरी हो, खांसी हो, जैसा भी खांसी हो, आपको इसको जलाकर अच्छी तरह से मुंह में रख लेना है। मुंह में रख कर इसको चूसना है, चॉकलेट की तरह चूसते रहे। देखिए खांसी अपने आप ठीक हो जाएगी। तीसरा और सबसे लास्ट उपाय है जो बिल्कुल बहुत ही कारगर है। धन्यवाद दोस्तों, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें। चैनल पे पहली बार तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आगे मैं इसी तरह का वीडियो बनाता रहूँगा। जय हिंद, जय भारत।